फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने मोबाइल में फ़ोन करते समय अगर आवाज़ नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, फ़ोन पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, ये वाला ये फाइल का ऐप ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ना ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ये एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पर जो है इस वाले पेज पे स्टोरेज पे टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपके कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको एक काम जरूर करना है कि मोबाइल फोन को है ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो ऊपर की साइड में ईयर स्पीकर होता है ना, जहां पर आप अपने मोबाइल फोन को कान पे लगा के आवाज सुनते हैं, तो वो जो ईयर स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी है ना चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं आ पाती है। ठीक है ना, तो ध्यान रखना है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होगा, इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना इरेज़ ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे इरेज़ डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, तो इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, तो इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?